हाँ जनाब, ये आ गई पहले नंबर ते बच्ची जी। देख लो सिर तो कोनी माशाल्लाह, सोहनी नस्ल बच्ची दी। काले गुल माशाल्लाह मोटे सोहने जी। आ देख रहे हो जी, नज़र आ रहे जी। चार ही थान ने, बड़ी बिच्छी ते माशाल्लाह सोहने ने। जनाब दूसरे नंबर वाली आ गई जी। माशाल्लाह सारियां ही कोनियां वैड़ियां ने, सोहनियां नस्ल वालियां वैड़ियां ने जनाब। ये भी सोहने माशाल्लाह गुल ने जी, ज़बरदस्त। देखो कोशिश तो मैं कर रहा जी तुहानू। देख रहे जी नंबर 3 ते बच्ची आ रही जी, डब्बी चिट्टी है जी, विशकार खलोती है। फिर इसका सिर वेख लो अगों, मैं फिर तुहानू पिछों ही विखाना जी। ए वाली वैड़ी आ गई। ए वैड़ी दोस्तों थल्लुए दे 5 थान ने, वद्दर शद्दर चंगे ने, नस्ल चंगी, रंग चंगा, लेकिन थान 5 ने बच्ची दे। ए जड़ी बच्ची 3 हो गई जी। अगे जनाब ए नंबर 4 ते आ गई वैड़ी जी। 4 नंबर बच्ची लाखी जी। ए वाली दोस्तों वैड़ी अगू जनाब ए वैड़ी आ गई जी, बड़ी प्यारी नस्ल माशाल्लाह। सिर वेखो हाँ बच्ची दा कोनी। सोहने माशाल्लाह, वद्दर ने चारे थान ने काले माशाल्लाह। देख लो जनाब, बहुत प्यारी माशाल्लाह, ज़बरदस्त हाइट चंगी, कद शद भी चंगा। अगे ए वैड़ी आ गई जनाब, ए भी कोनी सिर तो, सोहना रंग बच्ची का जी। ये भी थल्लों तुहानू विखाने बच्ची माशाल्लाह। ये भी गुल चारे काले ने जनाब। कैमरे शायद तुहानू वाज़ेह ना आवे दोस्तों, जिहड़ी चीज़ भी होवे दी इंशाअल्लाह क्लीयर तुहानू दस्सां दे। एक बच्ची दे थान 5 ने, वो तुहानू दस्से ने जी। बाकी सारियां बच्चियां दे गुल माशाल्लाह मोटे ते काले। ये भी काले ने, चारे थान ने मोटे माशाल्लाह, सोहनी। ये भी कद हाइट सोहना, दोंदियां चौगियां ने जी। उस तो अगे जनाब वैड़ी आ गई दोस्तों, ए वाली बच्ची आ। हट हट मरेलिए एक बच्ची दोस्तों मारन पै गई, मसा ही बचियां तो। वैड़ी आ गई, ये छोटी सब तो बिचों इन्होंने माशाल्लाह। गोले दे भी बड़े सोहने काले ने, चार थां ये थल्ले चंगी है। ए बच्ची जी सट पई 5 थान वाली, ये मैनू टक्कर मारन पई है, पर बच गया ये तो मैं। दोस्तों पूरियां तो नज़र आ रही ने माशाल्लाह। देख लो ये जनाब 2 2 4 6 7 बच्चियां ने जी दोस्तों। 7 बच्चियां ने जी माशाल्लाह, बड़ियां खूबसूरत, बड़ियां प्यारियां जनाब। अल्लाह इन्हां दी उम्र च बरकत पाए जी, नज़रे बद तो बचाए। सोहना शौक किया दोस्त ने जी। ये वैड़ियां जनाब घर दियां तैयार ने, ये फार सेल बच्चियां नहीं दोस्तों। ये वैसे तुहानू शौक कराया कि अपने घर दियां तैयार पा करदा मेरा कज़न मुदस्सर चीमा जी। ये ओहदे फार्म दियां बच्चियां ने जनाब। ये सारियां अपने घर दियां बच्चियां ने। इन्हां विचों 1 2 बच्चियां जिहड़ियां ने गब्बणां ने। ए बच्ची जिहड़ी ये भी गब्बण है। एक उपरला बच्ची तुहानू नज़र आ रही है दोस्तों, ये वाली बच्ची है जिहदे गल च गानी है। ये भी बच्ची गब्बण है अल्लाह के हुक्म नाल। बाकी जड़ियां ने ये फंडर ने, इंशाअल्लाह भी हो जाएंगियां माशाअल्लाह। देखो है घरों रलियां ने, कल जिस वे ना बत्तर होना 2.5 3 3 लाख दियां गावां बन जाना।
उही दोस्तों गां लैनी बहुत औखी है, घरों पाल के ਉਹ ਵੱਛੀਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਦੁੱਧ ਛੱਡੀਏ ਲੱਪ ਤੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਫਿਰ ਰਲ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਇਹ ਇੰਨਾ ਦੁੱਧ ਤੇ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ, ਫਿਰ ਵੀ ਵੰਡੇ ਛੰਡੇ ਦਾ ਆਸਰਾ ਉਹਨੇ ਕੀਤਾ। ਵੈੜੀਆਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਛੇਤੀ ਰਲ ਪਈਆਂ ਨੇ, ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਕੁਝ ਵਿੱਚ ਬੋਲੀਆਂ ਫਿਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਸਿਰਫ ਮਸਲਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਇਹ ਬਣਿਆ ਵੀ ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅੱਗੇ ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ ਹੈ ਸੀ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਸੇਲ ਕਰ ਛੜਿਆ ਨੇ। ਉਹ ਬੱਚਾ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਹੈ ਸੂ, ਉਹ ਬੱਚਾ ਆਪਣਾ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਜਨਾਬ, ਫਿਰ ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਰਲਦੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। क्यों या एक वच्छी माड़ी जी बत्तर च आउंदी है, वच्छा विच हुंदा बन जाती है, तो साल गुजरदे चिर को नहीं लगता, घर की गां बन जाती है। माशाअल्लाह वेखो हाँ जनाब, सोहणियां वैड़ियां। उम्मीद तो दोस्तों तुहाडा शौक पूरा होया होवेगा। कोशिश तो कीती है अपने दिल वीडियो चंगी बनाने की, बाकी हुण दोस्तां नूं पता होवेगा जी चंगी बनी या माड़ी बनी। उम्मीद है कि वीडियो एंड तक वेखियो, वीडियो नूं लाइक जरूर दोस्तों करया करो। वीडियो बड़े वक्त नाल बनाई दी है, तो तुसी एक लाइक कर दिया करो, मेहरबानी है जनाब। लाइक करने ते जोर कोई नहीं लगता, असीं तो खुद यूट्यूब ते वीडियो देखते रहने दोस्तों दियां, ते लाइक माशाअल्लाह करने जरूर। और लाइक नाल हौसला अफजाई होंदी है वीडियो बनाने वाले दी, ओहदी मेहनत पूरी होंदी है। ठीक है दोस्तों, मिलांगे कहीं नई आने वाली वीडियो च। अमान अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम जनाब।